والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وأنت في قلبي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. انسان جو کام بھی شریعت و سنت کے خلاف کرتا ہے اس کو گناہ کہتے ہیں، اس گناہ سے توبہ کرنا لازم ہوتا ہے. ارشاد باری تعالی ہے، وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. اور اے ایمان والو، تم سب کے سب اللہ کے سامنے توبہ کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. چنانچہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے الایمان الاوسط ایک کتاب ہے، اس میں 10 اسباب بتائے ہیں جن سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں. یہ 10 اسباب ہمیں زبانی یاد ہونے چاہیے تاکہ ہم ان کے ذریعے سے اپنے گناہوں کی بخشش کا بندوبست کر لیں. سب سے پہلا سبب استغفار. استغفار کہتے ہیں کہ اپنے گزرے ہوئے گناہوں پر نادم ہونا. شریعت نے کہا الندم توبتن، ندامت یہ توبہ ہے. اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ خوش انسان وہ ہوگا، من وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، جس کے نام اعمال میں کثرت کے ساتھ استغفار لکھا ہوا ہوگا. تو ہمیں کثرت سے استغفار پڑھنا چاہیے. چنانچہ ایک شخص حضرت حسن لانوں کے پاس آیا، حضرت بہت گناہگار ہوں، کوئی عمل بتائیں. فرمایا استغفار پڑھو. ایک اور آدمی آیا، حضرت بارش نہیں ہو رہی، کوئی عمل بتائیں. فرمایا استغفار پڑھو. پھر ایک آدمی آیا کہ حضرت بہت قرضہ چڑھ گیا، دعا کریں کہ کوئی اسباب بن جائیں رزق کے، مال کے، تاکہ قرضہ اتر جائے. فرمایا استغفار پڑھو. پھر ایک شخص آیا کہ حضرت دعا کریں اللہ مجھے بیٹا دے دے. فرمایا استغفار کرو. ایک آدمی آیا، میرا باغ ہے، دعا کریں کہ میرا پھل زیادہ لگے. فرمایا استغفار کرو. ایک آدمی آیا، میری کھیتی باڑی کی زمین ہے، دعا کریں پانی اندر سے نکل آئے. فرمایا استغفار کرو. اب سننے والا حیران کہ مختلف لوگ مختلف ضروریات آ کر بیان کرتے رہے، سب کے لیے ایک ہی جواب. تو اس نے پوچھا کہ حضرت کیا مسئلہ؟ تو فرمایا کہ دیکھو، یہ جواب میں نے اپنی طرف سے نہیں دیا، قرآن مجید سے دیا ہے. اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں قرآن مجید میں، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. تو سب سے پہلے استغفار کرنے سے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تمہارے اوپر اللہ بارشیں برسائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، اللہ مال کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا. وَبَنِينَ، اور بیٹوں کے ذریعے مدد کرے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں درختوں پہ پھل زیادہ عطا کرے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے زمین سے چشمے جاری فرما دے گا. آپ اگر غور کریں تو ہماری روزمرہ کی جو پریشانیاں ہیں وہ انہی میں سے ہیں. کوئی بیٹے کے لیے پریشان، کوئی کاروبار کے لیے پریشان، کوئی قرضوں کی وجہ سے پریشان. اس کا مطلب یہ کہ اگر ہم استغفار کرنے کی عادت ڈال لیں تو ہمیں کسی اور عمل کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور یہ عمل قرآن مجید میں بتایا گیا ہے
ये परवरदिगार आलम का कलाम है। हम इस्तिग़फ़ार कम करते हैं, कम अज़ कम 100 मरतबा सुबह और शाम इस्तिग़फ़ार का करना मामूल बना लेना चाहिए। आप लोग ड्राइव करते हैं अपने दफ्तर जाते हुए, तो रास्ते में जो आधा घंटा लगता है उसमें क्या करना होता है? बाद लोग नात सुन लेते हैं, तिलावत सुन लेते हैं, वो भी इबादत है, लेकिन उससे ज्यादा बेहतर यह है कि इंसान खुद पढ़े कुछ। तो अगर उस दौरान आप अस्तग़फिरुल्लाह ही पढ़ते रहें तो सैकड़ों दफा इस्तिग़फ़ार नामे अमाल में लिखा जाएगा। और अगर पूरा पढ़ लें अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैही, तो ये सोने पे सुहागे वाली बात है। तो अपने टाइमिंग्स को ऐसे एडजस्ट करें कि उसमें दुरूद इस्तिग़फ़ार कसरत के साथ आप पढ़ सकें, क्योंकि हदीस पाक में यह फरमाना कि क़यामत के दिन वह बंदा बहुत खुश होगा जिसके नामे अमाल में इस्तिग़फ़ार ज्यादा होगा। दूसरा सबब है तौबा। तौबा और इस्तिग़फ़ार बहुत करीब करीब हैं, इनमें लाइन ऑफ डिमार्केशन डालना थोड़ा डिफिकल्ट है, मगर उलमा ने लिखा है कि इस्तिग़फ़ार पिछले गुनाहों पे रिपेंटेंस को कहते हैं और तौबा आइंदा गुनाहों को कमिट ना करना, इसकी कमिटमेंट करना, अजम करना, इसको कहते हैं। तौबा अज़्मुन जाज़िमुन, एक अहद करना कि मैंने आज के बाद गुनाह नहीं करना, ये तौबा कहलाता है। तो गोया तौबा का ताल्लुक आइंदा गुनाह ना करना, इस्तिग़फ़ार का ताल्लुक पास्ट के साथ है कि मैंने जो किया बुरा किया, अल्लाह बस मेरी गलती को प्लीज माफ कर दें, इसको इस्तिग़फ़ार कहते हैं। और ये इस्तिग़फ़ार का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर हो, हुक्म है, सीगा है अमर का। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर यह हुक्म है तो सोचिए फिर हमें इस्तिग़फ़ार करने की कितनी जरूरत है। तौबा हर बंदे पे करनी जरूरी, चुनाचे काफिर है तो वो कुफर से तौबा करके मुसलमान बन जाए, मोमिन है गुनाहों से तौबा करके नेक बन जाए। जो नेक है वो जो अपने आमाल के अंदर गफलत होती है, नमाज की गफलत, जिक्र में गफलत, तिलावत में गफलत, उस गफलत से तौबा करे। और जो कहे कि जी मैं तो उससे भी तौबा करता हूं, तो भाई हम जो आमाल करते हैं ये इस क्वालिटी के तो नहीं कि अल्लाह ताला के यहां कबूलियत पा सके। अब फिर इस्तिग़फ़ार करना कि अल्लाह इसको कबूल कर लीजिए, क्योंकि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अबदना का हक का इबादत, ए अल्लाह हमने इबादत नहीं की जैसे इबादत करने का हक था। अगर सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं, हम किस खेत की गाजर मूली हैं, हमारी इबादतें क्या इबादतें हैं। तो इस्तिग़फ़ार करना, तौबा करना हम में से हर बंदे पर लाजिम है। तीसरी चीज जिससे कि गुनाह माफ होते हैं, अल हसनातुल माहिया, नेकियां। जो इंसान नेक आमाल करता है तो गुनाह धुल जाते हैं। नेक आमाल की मिसाल साबुन की है, गुनाहों की मिसाल मैल की सी है। साबुन जितना ज्यादा लगता है उतना मैल धुल जाती है। इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत, यहां शैतान धोखा देता है। मसलन अगर कोई बच्चा तालीम पा रहा है मगर कोई गुनाह भी करता है, तेरे इल्म का क्या फायदा, गुनाह तो तू छोड़ता नहीं। भाई अगर गुनाह करते हैं तो इल्म तो उल्टा उन गुनाहों को धोएगा, वो इल्म ही छुड़वा देता है ताकि धोने का मसला ही ना रहे। अब औरत सोचेगी मैं पर्दा तो करती नहीं, नमाजों का क्या फायदा। ये धोखा है शैतान का। भाई आप नमाजें पढ़ती रहो, उस नमाजों की बरकत से अल्लाह फिर पर्दे की भी तौफीक दे देंगे। तो नेकी नहीं छोड़नी चाहिए कभी भी ये सोच के जी मैं अच्छा तो हूं नहीं, क्या फायदा। फायदा है, जब अल्लाह फरमा रहे हैं कि नेकियां गुनाहों को धो देती हैं। भाई गुनाह तो हम छोड़ते नहीं और नेकी आराम से छोड़ देते हैं, ये कहां की लॉजिक है। तो इसलिए नेकी भाग भाग के करनी चाहिए। अगर गुनाह है तो नेकी और ज्यादा करें,
ताकि नेकी की बरकत से गुनाहों की जुल्मत खत्म हो जाए और धुल जाए। हदीस पाक में है, बंदा गुनाह करता है, लिख दिया जाता है, दूसरा गुनाह, तीसरा, पांच गुनाह करता है, फिर उसके बाद वो एक नेकी करता है तो नेकी वाला फरिश्ता कहता है कि देखो अल्लाह के यहां दस्तूर है, मन जा अबिल हसनत फलहु अशरु अमसालिहा, इसको 10 नेकियां मिलनी थी, तुमने 10 पांच गुना लिखे हैं ना, अच्छा तुम पांच गुना मिटा दो, मैं नामे अमाल में 10 नेकियों की बजाय सिर्फ पांच नेकियां बैलेंस वो डाल देता हूं। चुनाचे पांच गुना मिटा दिए जाते हैं, पांच नेकियां नामे अमाल में लिख दी जाती है। इसलिए खूब नेकी करनी चाहिए ताकि अल्लाह ताला गुनाहों की जुल्मत से हमें महफूज फरमा दे। चौथी चीज जिससे के गुनाह माफ होते हैं, दुआ उल मुमिनीन लिल मुमिन, जो ईमान वाले एक दूसरे के लिए दुआएं करते हैं उससे भी गुनाह माफ होते हैं। चुनाचे उमर लानो जा रहे थे उमरे के लिए, नबी इस्लाम ने फरमाया ऐ भाई हमें अपनी दुआओं में न भूलना, तो नबी इस्लाम ने उम्मत को तालीम दी कि एक दूसरे को दुआओं के लिए कहना चाहिए। यह बहुत अच्छी आदत है कि जब किसी से मिलें जी हमें अपनी दुआओं में याद रखें, वालदेन को कहना, बड़ों को कहना, दोस्तों को कहना, क्या मालूम किसकी मांगी हुई दुआ काम आ जाए। इस दुआ का फायदा होता है ना, तभी तो कुरान मजीद में दुआ सिखाई गई, रब्बना अग़फिर लना वलि इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, अल्लाह जो हमसे पहले ईमान वाले चले गए उनकी भी मगफरत फरमा दे। तो फायदा होता है, तो कुरान ने दुआ सिखाई है ना, तो ईमान वालों की दुआओं से दूसरे ईमान वालों को फायदा होता है। हदीस पाक में है, दोस्त की दुआ दोस्त के पीठ पीछे रद्द नहीं की जाती, क्यों? उसमें खुलूस होता है। तो इसलिए हदीस पाक में है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि अगर कोई आदमी फौत हो जाए और 40 आदमी जनाजा पढ़ लें जो ईमान वाले हों, तौहीद वाले हों, फरमाया मा मिन रजुलिन मुस्लिमिन यमूत फयकूमु अला जनाजतिही 40 रजुलन ला युशरिकूना बिल्लाहि शैया इल्ला शफाअहुमुल्लाहु फी, अल्लाह 40 बंदों की नमाज जनाजा को कबूल करके मैयत की मगफरत फरमा देते हैं। पांचवा अमल, मा युअमलु लिलमैयत मिन आमालिल बिर, हम अपने फौत शुदा लोगों के लिए जो नफल के कोई नेक काम करते हैं उससे भी उनके गुनाह माफ होते हैं। मसलन सदका कर दिया, कुरान पाक पढ़ा, उनको बख्श दिया, उनकी तरफ से उमरा किया, हज किया, इन नफली आमाल का सवाब उनको मिलता है, इसकी वजह से उनके गुनाहों को माफ कर दिया जाता है। चुनाची हज़रत शेख़ुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल ज़िक्र में या किसी और किताब में वाक़या लिखा है कि एक अल्लाह वाले थे, कब्रिस्तान के करीब से जाते हुए उन्होंने कुछ पढ़ के कब्रिस्तान वालों को बख्श दिया। रात ख्वाब देखा कि वही कब्रिस्तान वाले हैं और एक आदमी आता है जैसे कोई डाक तकसीम करने वाला डाकिया होता है और सब उसकी तरफ भाग पड़ते हैं जैसे डाक लेने के लिए हो। एक बंदा पीछे आराम से बैठा होता है, वो पूछता है क्या मामला, वो कहता है कि ये फरिश्ता आया है, रोजाना की जो डाक आई है ना नेकियों की, जो औलाद ने, रिश्तेदारों ने, दोस्तों ने किए, लिहाजा वो आमाल नेकियां मिलती हैं तो ये सब लोग जाते हैं कि नेकियां मिलेंगी, हमारा दर्जा बढ़ेगा। उसने कहा कि आपको जरूरत नहीं है। कहने लगा हां मैं ले लूंगा, मगर मेरा एक बेटा है जिसे मैंने कुरान पाक का हाफिज बनाया, उसकी दुकान है, वो सारा दिन दुकान पे बैठा रहता है और साथ साथ कुरान पढ़ता रहता है, तो मुझे इतनी नेकियां मिल जाती हैं कि मैं बाद में ले लूंगा। इसने कहा बेटा कहां? उसने कहा फलां जगह दुकान है। वो अल्लाह वाले जब वहां गए अगले दिन तो देखा कि एक नौजवान है और वो बैठा हुआ है, ग्राहक आता है तो उसको सौदा बेच देता है, जब ग्राहक कोई नहीं होता तो वो कुरान पढ़ना शुरू कर देता है। तो वो समझ गया कि मेरा ख्वाब सच्चा था, इस बच्चे के कुरान पढ़ने से इसके वालिद को खूब बेनिफिट मिल रहा है। कुछ अरसे के बाद दोबारा फिर उसी कब्रिस्तान के करीब से गुजरे, फिर उन्होंने कुछ पढ़ के बख्श दिया। रात ख्वाब में देखा कि अब जब तकसीम हुआ तो सब भागे तो वो बंदा भी भागा। उन्होंने कहा आप भी भाग रहे हो?
कहने लगा हाँ मैं इसलिए भाग रहा हूं कि मेरा वो बेटा फौत हो गया, अब मुझे कुरान पढ़ के बख्शने वाला कोई ऐसा है नहीं। तो जो आम ईमान वालों का सवाब आता है मैं भी उसी में से अपना हिस्सा लेने के लिए जा रहा हूं। तो ईमान वालों के इन आमाल का सवाब भी मिलता है, और असल में ये उसी बंदे का अपना अमल होता है। ये ध्यान में रखना कि जो ईमान वाले पढ़ के बख्शते हैं ना उसका सवाब क्यों मिलता है, उसका अपना अमल। देखो उसने नेकों से ताल्लुक जोड़ा। वो भी तो होते हैं जिनके मरने के बाद पीछे रीछ कुत्ते की लड़ाई करवाते हैं, मेले लगवाते हैं, मौसीकी की महफिलें होती हैं, वो भी तो होते हैं ना, तो उनको कुछ नहीं मिलता। इस बंदे ने नेकों से मोहब्बत की, ये उसका अपना अमल है, इसकी मोहब्बत की वजह से अब ये लोग उसको पढ़ते हैं अल्लाह उसको सवाब पहुंचा देते हैं, तो इसके अपना अमल है असल में। छठी चीज जिसकी वजह से गुनाह माफ होते हैं, अल मसाइबुल्लती युकफ्फिरुल्लाह बिहल खताया फी दुनिया। दुनिया में इंसान को जो मुश्किलात तकलीफें मुसीबतें पहुंचती हैं उनकी वजह से गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। कोई मुसीबत दुनिया में पहुंचती है गुनाह माफ होते हैं। चुनाचे नबी अलैहिस्सलाम साहब तशरीफ फरमा थे, चिराग बुझ गया, नबी साहब ने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने पूछा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो पढ़ते हैं जब कोई आदमी फौत हो जाता है। फरमाया आयशा मोमिन को जो भी दुनिया में तकलीफ गम पहुंचता है अगर वो उसके ऊपर इन्ना लिल्लाह पढ़ ले उसको सवाब मिलता है, तो सोचने की बात है चिराग के बुझने पर अगर सवाब मिलता है तो किसी अजीज की जिंदगी का चिराग बुझ गया उस पर कितना सवाब मिलेगा। इसलिए तकलीफ आए तो परेशान होने की बात नहीं होती, सब्र करने की बात होती है। इंसान बेसब्री के जरिए खामखा उस तकलीफ पर मिलने वाले सवाब से अपने आप को महरूम कर देता है। बेसब्री से तकलीफ खत्म नहीं होती, सवाब मिलना बंद हो जाता है, तो बेसब्री का क्या फायदा। और हो सकता है कि ये मुसीबत जो आई ये बंदे ने खुद मांगी हो, ये भी अजीब बात है। आप कहेंगे जी कोई बंदा मुसीबत तो नहीं मांगता, हां हो सकता है मांगी हो। कैसे? कि दुआ मांगी अल्लाह मुझे क्यामत के दिन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हौज़े कौसर का जाम अता कर देना, अल्लाह ने दुआ कबूल कर ली। अमल तो है नहीं कि ये नेमत नसीब हो, तो अब कैसे मिलेगा। अल्लाह ताला बीमारी मुसीबत परेशानी कुछ इसके ऊपर भेज देते हैं, अगर ये बंदा उस पर सब्र कर लेता है उसको बहाना बनाकर अल्लाह इसको वो नेमत अता फरमा देते हैं। चनाचे एक बुजुर्ग थे 70s में थे, बीवी भी इसी तरह बहुत नेक थी। बीवी ने कहा कि मेरा बड़ा दिल चाहता है कि नबी अलैहिस्सलाम का दीदार नसीब हो, मैं बड़ा दुरूशी पढ़ती हूं नफल पढ़ती हूं मगर मुझे वाज़े ज़ियारत नहीं हुई, आपको कोई अमल आता हो तो बता दें। उन्होंने कहा अमल आता है करोगी? कहा बिल्कुल करूंगी। कहने लगे अच्छा जुम्मा का दिन आ रहा है, खूब नहा धो के वो जो दुल्हन वाले कपड़े थे ना तुम्हारे कनारी वाले गोटे वो पहनना और मेकअप करना खुशबू लगाना और मैं बस जुम्मा पढ़ के आऊंगा तो फिर ठीक है। उसने कहा बहुत अच्छा। वो अल्लाह की बंदी नहाई धोई दुल्हन की तरह खूब तैयार हुई, कपड़े दुल्हन वाले पहने, इन बुजुर्गों ने जुम्मा की नमाज पढ़ी तो साथ भाई का घर था उसकी यानी इनकी बीवी का, तो बीवी के भाई के घर चले गए, उसको जाके कहा मेरी उम्र देखो और आके अपनी बीवी बहन की हालत देखो। उसने कहा क्या मसला? वो साथ आ गया। अब जब घर आके उसने देखा तो बीवी तो दुल्हन बनी बैठी है, भाई को गुस्सा आया तुम्हें अपनी ये तुम्हारी उम्र और ये तुम्हारे लक्षण, उसने तो डांटा। अब वो बेचारी रोई, उसका दिल टूटा, रो रो के हाल बुरा सो गई। अल्लाह की शान के उस नींद में उसको नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हो गई। अब वो उठी तो वो खुश भी है और परेशान भी है, खुश इस बात पे कि ज़ियारत हो गई और परेशान इस बात पे कि मियां ने क्या किया, खुद कहा दुल्हन बनो और खुद भाई से मुझे डांट पड़वा दी।
तो फिर इसने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया। उन्होंने कहा देखो मैं तुम्हारी जिंदगी को करीब से जानता हूं, मैंने तुम्हें इतना प्यार मोहब्बत से रखा है कि तुम्हें जिंदगी के कोई तकलीफ नहीं पहुंचने दी मैंने, तुमने इबादत की इंतहा की है, मगर कुछ नेमतें होती हैं जो दिल टूटने पे मिलती हैं, तो तुम्हारा तो कभी दिल टूटा नहीं, तो मैंने एक बहाना बनाया कि तुम्हें कहा दुल्हन बनो, भाई को शिकायत लगा दी, उसने डांट पिला दी, तुम्हारा दिल टूटा, अल्लाह को रहम आ गया, अल्लाह ताला टूटे दिलों पर रहम फरमा देते हैं। तो मुमकिन है कि ये मुसीबत ये परेशानी अल्लाह की तरफ से हमारे लिए इनाम का सबब बन के आई हो, इसलिए हमारे बुजुर्गों ने कहा सुख दुखां तू देवा वार, कि मैं सुखों को दुखों पे कुर्बान कर दूं, सुख दुखां तू देवा वार दुखां आन मिलायम यार, कि दुखों ने मुझे मेरे यार से मिला दिया। अल्लाह को बड़ा तरस आता है उस बंदे पर जिस पर कोई मुसीबत आती है परेशानी आती है। फिर सातवीं चीज जिससे के गुनाह माफ होते हैं, मा यहसुलु फिल कब्र मिन अल फितनत व ज़ग़त व रौआ, कब्र के अंदर इंसान जब जाएगा तो उसको वहां पर ज़ग़त कब्र पेश आएगा, कब्र दबाती है, उस कब्र के दबाने से भी गुनाह माफ होते हैं, और ये ज़ग़त कब्र हर किसी को पेश आएगा। साद लानो एक सहाबी हैं, नबी इस्लाम ने उनका जनाजा पढ़ाया और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजों के बल चलने लगे, तो सहाबी ने पूछा ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ऐसे चल रहे हैं, फरमाया साद की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए इतने फरिश्ते आसमान से उतर आए मुझे पांव रखने की जगह नहीं मिल रही। ये फिर हदीस पाक में आता है कि नबी सलाम ने फरमाया साद की वफात पर अल्लाह का अर्श भी तीन दिन तक रोता रहा, जिनकी वफात पे अल्लाह का अर्श रोए, अल्लाह के फरिश्ते जनाजे में उतरे, कैसे अल्लाह के मकबूल बंदे होंगे। फिर नबी सलाम ने फरमाया साद को भी ज़ग़त कब्र पेश आया, तो इसका मतलब यह कि यह ज़ग़त कब्र तो पेश आना ही है, हर किसी को आना है कोई भी हो। अब ये अजीब सी बात है मगर इसको समझें कि क्यों पेश आना है। आप अगर किसी रेस्टोरेंट पे जाएं और जाके स्वीट डिश खाएं या कबाब खाएं तो बिल पे करना पड़ता है ना, ग्रॉसरी स्टोर से जाके कोई चीज लाएं बिल पे करना पड़ता है ना, हर चीज का बिल होता है ना। इस दुनिया में इंसान जो मजे लेता है भले जाए सही उनकी भी एक कॉस्ट है और वो उसे पे करनी पड़ेगी और वो कॉस्ट ज़ग़त कब्र से पे होगी। इसलिए जिसकी जिंदगी गुर्बत में गुजरी होगी उसका ज़ग़त कब्र बहुत कम होगा, और जिसने ऐश आराम मजे सहूलत एंजॉय किया कास्ट तो देनी पड़ेगी ना वहां जाके, तो ज़ग़त कब्र तो पेश आना है। हमारे वाले साहब बचपन में देखता था मैं कि बहुत अच्छा सालन बना होता था ना, तो अक्सर वो गिलास पानी का उठाते थे और एक घूंट पानी डाल देते थे। मुझे समझ नहीं आती थी ये क्या करते हैं, मैं अक्सर उनसे पूछता था अबू आप ऐसे क्यों करते हैं, नहीं बताते थे। जब उनकी वफात हुई तो बाद में वालदा साहिबा ने कहा कि असल में वो ये कहा करते थे कि नफ्स मेरा दुश्मन है, मैं इस नफ्स को लज्जतें क्यों दूं, वो लजीज खाने के ऊपर भी एक घूंट पानी डाल के उसको कम मजे वाला बना लिया करते थे, जायज लज्जतों को भी कम कर लेते थे। हमारा क्या हाल होगा जो नाजायज लज्जतों के पीछे भाग। तो ये ज़ग़त कब्र मोमिन को भी पेश आता है और काफिर को भी, मगर फर्क है काफिर को पेश आएगा कि हदीस पाक में आता है दाएं तरफ की पसलियां बाएं तरफ और बाएं की पसलियां दाएं तरफ, यूं पसलियां तोड़ के रख देंगे, और मोमिन को भी ज़ग़त कब्र पेश आएगा, मगर मोमिन को ज़ग़त कब्र तकलीफ नहीं देगा इतनी अगर नेक हुआ। क्यों? अच्छा आप बताएं सर में दर्द हो तो आप कहते हैं ना जरा सर दबा दो तो तकलीफ होती है या राहत मिलती है? सर दबाने से राहत मिलती है। जिस तरह सर दर्द में
कोई दबाए सर को राहत मिलती है, ऐसे ही मोमिन को जगत कबर तो पेश आएगा मगर मोमिन के लिए राहत का सबब होगा। आठवीं चीज जिससे के गुनाह माफ होंगे, अहवाल योमिल कियामत व करबुहा व शदाइदुहा। क्यामत के दिन जो इंसान को एक वहशत की कैफियत होगी, हौल की कैफियत होगी, खौफ डर की कैफियत होगी, अल्लाहु अकबर। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने तफसील लिखी है कि सारे लोग खड़े होंगे और सूरज बहुत करीब होगा, पसीने में शराबोर होंगे, अल्लाहु अकबर। उस वक्त जहन्नम के अंदर उबाल आएगा और जहन्नम के अंदर से अंगारे उठकर ऊपर जाएंगे और वापस गिरेंगे। फरमाते हैं उस वक्त अंबिया में से कोई नबी भी ऐसा नहीं होगा जिसको ये डर ना हो कि कहीं अंगारे मेरे ऊपर ना आ जाएं। अगर अंबिया भी थर्रा रहे होंगे, हमारा उस दिन क्या हाल होगा? तो क्यामत के दिन की दहशत और वहशत कोई छोटी चीज नहीं है, मगर उससे भी अल्लाह ताला ईमान वालों के गुनाहों को माफ फरमा देंगे। फिर नवी चीज जिससे कि गुनाह माफ होंगे, शफात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी अहले जुनूबी यौमल कियामा। क्यामत के दिन अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी उम्मत के लिए शफात फरमाएंगे, अल्लाह इस पर भी उम्मतियों के गुनाहों को माफ फरमा देंगे। नबी साहब ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर नबी अलैहिस्सलाम को एक ऐसी दुआ मांगने का इख्तियार दिया कि जैसी दुआ मांगी जाएगी मिन्नान कबूल हो जाएगी। तो अंबिया ने दुआएं मांगी, तो सहाबी ने पूछा अल्लाह के हबीब सल्लम आपको भी इख्तियार दिया गया? फरमाया मुझे भी इख्तियार दिया गया। अल्लाह के हबीब सल्लम आपने क्या दुआ मांगी? फरमाया मैंने कोई दुआ नहीं मांगी, मैंने उसको जखीरा रख लिया, क्यामत के दिन जब मेरी गुनहगार उम्मत का हिसाब होगा उस वक्त मैं वो दुआ मांगूंगा, उम्मत को लेकर जन्नत में जाऊंगा। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत से कितना प्यार था। कोई मां औलाद के लिए 23 साल नहीं रोती, जवान बेटा फौत हो 2-4 महीने रो के फिर नॉर्मल लाइफ हो जाती है। कोई बाप औलाद के लिए 23 साल नहीं रोता, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए 23 साल आंसू बहाते, रब्बे उम्मती रब्बे उम्मती रब्बे उम्मती दुआ मांगते थे लंबे सजदे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू जो मुसल्ले पे गिरते थे, मुझे लगता था कि बारिश के कतरे जमीन के ऊपर गिर रहे हैं, ऐसे आवाज महसूस होती थी। और इतना लंबा सजदा होता था कि कभी कभी मैं उठ के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव के अंगूठे को टच करती थी कि अभी जान तो सलामत है ना, तब मुझे एहसास होता था नहीं अभी तक नहीं, सजदा लंबा हो गया। इतना लंबा सजदा किसके लिए? अल्लाह उम्मत को गुनाहों को माफ फरमा दे, उम्मत के गुनाहों को माफ। चुनाचे जब नबी रसूलुल्लाह पर आखिरी यानी मर्ज आई, बीमारी की कैफियत आई, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार बहुत तेज हो गया था। और जो मस्जिद में आखिरी मर्तबा लाए थे तो 2 आदमी थे, एक इधर था एक इधर था, और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका सहारा लिया था और बहुत मुश्किल से चल के तशरीफ लाए थे, ये आखिरी नमाज थी। फिर वापस तशरीफ ले गए, बुखार और तेज हो गया। सैयदा सिद्दीक लाना फरमाती हैं कि मैंने ऊपर कपड़ा सा डाल दिया, कपड़े के ऊपर से मुझे गर्मी महसूस हो रही थी। मैंने पानी का एक प्याला पेश किया, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी के प्याले में हाथ मुबारक डालते थे और अपने चेहरे पे ले रहे थे, और जिस्म था कि जैसे कोई गर्म चीज में से गर्मी निकल रही होती है, इस तरह वो बुखार से दहक रहा था। फरमाती हैं कि मुझे महसूस हुआ कि ये तो बहुत तेज बुखार है, कभी ऐसा नहीं देखा। तो मैंने पूछा ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखार ऐसा तो कभी नहीं देखा, इतना ज्यादा तेज, इतना ज्यादा तेज? नबी रसूल ने फरमाया आयशा, मोमिन को सकरात मौत के वक्त जो तकलीफ होती है, इस पर भी उसके गुनाह माफ होते हैं। मैंने अल्लाह से यह दुआ मांगी थी, अल्लाह जब मेरी सकरात का वक्त आए तो मुझे तकलीफ ज्यादा दे देना
और इसके बदले अल्लाह मेरी उम्मत के गुनाहों को माफ फरमा दे। आयशा, ये वो सकरात है जिसकी वजह से मुझे तकलीफ बहुत है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तकलीफ हो रही थी। इतने में इत्तला मिली, दरवाजा खटखटाया गया, पूछा कौन, जवाब मिला जिब्रील अलैहिस्सलाम और इज़राइल अलैहिस्सलाम इजाजत मांगते हैं आने की। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिब्रील अंदर आ जाएं, तो जिब्रील आए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने आपको याद फरमाया है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिब्रील अल्लाह ताला से पूछ के ये पहले बताओ मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या हाल होगा, पहले पूछ के बताओ। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, रब करीम ने कहा, फरमाया मेरे महबूब से जाकर कह दो ए महबूब आपके बाद आपकी उम्मत को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। जब नबी अलैहिस्सलाम को तसल्ली हो गई, महबूब ने फरमाया अच्छा मलकुल मौत को भी अंदर आने दो। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत से ऐसी मोहब्बत थी। अल्लाह अकबर। चुनाचे हदीस पाक में है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया खुयर तो बैना अन यदखुल निसफ उम्मती अल जन्ना व बैना शफा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे चॉइस दिया, इख्तियार दिया कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप चाहें तो आपकी आधी उम्मत को बिला हिसाब जन्नत भेज देंगे, और आप चाहें तो जिनकी आप शफात करें उनको भेजेंगे। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फख्तर तो शफा, मैंने शफात को चुन लिया लिअन्नहा अम व अक्सर, इसलिए कि मेरी शफात पर आधी से ज्यादा उम्मत के लोग जन्नत में चले जाएंगे। अल्लाह अकबर। पूछने वाले ने पूछा हे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतरौनहा लिलमुत्तकीन, क्या आपकी शफात नेकों के लिए होगी? फरमाया ला वलाकिन्नहा लिलमुज़निबीन अलखताईन अलमुतलव्विसी, नहीं, मेरी शफात मेरे उम्मत के गुनाहगारों के लिए होगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात का नसीब हो जाना यह भी गुनाहों की बख्शिश का सबब है। मगर शफात किसको नसीब होगी इसकी भी तफसील सुन लीजिए। कुछ लोग होते हैं सुन्नत को देखते हैं उनका दिल खुश हो जाता है, वो सुन्नत रखने वाले को एनकरेज करते हैं, उसको मॉरल सपोर्ट देते हैं, नहीं नहीं तुमने अच्छा किया। और कुछ वो होते हैं कि जो देखते हैं चेहरे पे सुन्नत सजी, क्या मुल्ला बन गए, क्या तुमने चेहरे पे कर लिया। उलमा ने लिखा जिसने सुन्नत को देखकर नागवारी का इजहार किया उसने अपने आप को शफात से महरूम कर लिया। ये नहीं है कि हम सुन्नत का मजाक बनाते फिरें और हमें शफात नसीब होगी, नहीं। एहतराम हो दिल में सुन्नत का। नबी अलैहिस्सलाम की एक एक सुन्नत पे कुर्बान हो इंसान, जब यूं मोहब्बत होगी तो फिर नबी अलैहिस्सलाम की शफात भी उनके लिए होगी। दसवां सबब जिससे कि गुनाह माफ होंगे, रहमतुल्लाह व अफ्वहु व मगफिरतुहु बिला सबब मिन अल इबाद। क्यामत के दिन अंबियाए कराम शफात करेंगे, बख्शिश होगी, फिर उलमा करेंगे, शुहदा करेंगे, फिर सब जन्नती शफात करेंगे, हत्ता के कोई ऐसा नहीं रहेगा कि जो किसी और की शफात करे, और वो लोग जहन्नम में होंगे कि जिनका कोई जन्नती वाकिफ ही नहीं होगा। अल्लाह अकबर। सालों वो जहन्नम में जलते रहेंगे जलते रहेंगे, फिर एक वक्त आएगा कि उनमें से जिनके दिल में थोड़ा सा भी ईमान होगा ना, अगरचे उसकी शफात करने वाला कोई नहीं होगा, उनको भी अल्लाह बख्शने का सबब बनाएंगे। वो कैसा होगा? हदीस पाक में आता है कि ये जो ईमान वाले होंगे ना, इनके और काफरों और मुशरिकीन के दरमियान जो दीवार थी ना आग की, उसको जरा ट्रांसपेरेंट अल्लाह बनाएंगे, तो मुशरिकीन देखेंगे और कहेंगे ओह हम तो जल ही रहे थे, और तुम तो कलमा पढ़ते थे, तुम भी यहां जल रहे हो। तो वो जब उनको कलमे का ताना देंगे कि तुम्हारा नाम तो मुसलमानों वाला था ना, तो उस वक्त वो जहन्नमी अल्लाह से फरियाद करेंगे, अल्लाह तेरी तौहीद का ताना देते हैं,
कहां गया तुम्हारा खुदा, तुम भी हमारे साथ जल रहे हो। जब वो फरियाद करेंगे, अल्लाह ताला जिब्रील अलैहिस्सलाम को फरमाएंगे, जिब्रील जाओ, जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तुम्हें ईमान नजर आता है उसको भी जहन्नम से निकालना, उनको भी जहन्नम से निकाल दिया जाए। फिर उसके बाद वो बचेंगे कि जिनका जर्रा ईमान भी नहीं फरिश्ते को नजर आएगा, मगर अल्लाह फरमाएंगे अंबिया ने भी शफात कर ली, शुहदा ने भी, उलमा ने भी, जन्नतियों ने भी, अब मैं अपनी रहमत का इजहार करता हूं, मैं भी तो बंदों से मोहब्बत करता हूं। हदीस पाक में आया सलासा हशयातिन, यूं करके अगर गंदम हो ना और इंसान दोनों हाथों को ऐसे करे तो इसको लप कहते हैं, लप भरना, तो इसमें हजारों चावल के दाने आ सकते हैं। सोचिए अल्लाह रब्बुल इज्जत लप भरेंगे तो वो कितनी बड़ी होगी, खरबों लोग होंगे, एक लप को भर के निकाला जाएगा, फिर दूसरी को निकाला जाएगा, फिर तीसरी लप भर के निकालेंगे, फिर एक हौज होगा, कहा जाएगा जहन्नमी को इग्तसिल फी हाज़ल गदीर, इस हौज के अंदर तुम जाओ गुसल करो। जब वो गुसल करेंगे बिल्कुल उनके जिस्म सही सलामत हो जाएंगे, फिर अल्लाह ताला उनको जन्नत अता फरमाएंगे, मगर उनके माथे पर लिखा हुआ होगा उतकाउर रहमान, के रहमान ने अपनी रहमत से इनको रियायती पास कर दिया, वो जन्नत में जाएंगे। अब जो जन्नत में जाएंगे तो जन्नती लोग इनके साथ मिलेंगे, खुश होंगे, मगर कहीं कहीं कोई कोई इनको कहेगा हम तो अल्लाह के फजल से सीधा आ गए, तुम तो आया फलां जगह से आए हो ना, रियायती पास हो। अब जब इनको रियायती पास का ताना मिलेगा तो इनको अजीब लगेगा, फिर एक वक्त आएगा कि ये सब उतकाउर रहमान अल्लाह के सामने फरियाद करेंगे, अल्लाह आपने अपनी रहमत से जहन्नम से निकाल दिया, जन्नत भेज दिया, ये जो मोहर एक लगा दी ये भी तो उतार दीजिए ना। तो अल्लाह ताला इनकी मोहर को खत्म फरमाएंगे और ये जन्नत में रहने लग जाएंगे। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह इस वाक्य को नकल करने के बाद लिखते हैं, मेरा कोई अमल ऐसा तो नहीं कि मैं उम्मीद करूं कि मैं जन्नत चला जाऊंगा, काश अल्लाह मुझे उन उतकाउर रहमान में शामिल फरमा लेते, काश कि अल्लाह ताला मुझे उन उतकाउर रहमान में शामिल फरमा लेते। बेगुनाहों में चला जाहिद जो उसको देखने, मगफिरत बोली इधर आ मैं गुनाहगारों में हूं, वो करिश्मे शान रहमत ने दिखाए रोजे हश्र, चीख उठा हर बेगुना मैं भी गुनाहगारों में हूं। अल्लाह अकबर। हजरत कारी मुतैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह एक किताब में लिखते हैं, इतना अल्लाह की रहमत का जहूर होगा, इतना जहूर होगा उस दिन, एक ऐसा वक्त आएगा कि शैतान भी सर उठाकर देखेगा, उसे भी उम्मीद लगेगी शायद मेरी भी मगफरत कर दी जाए। वकाना बिलमोमिनीन रहीमा, अल्लाह ताला क्यामत के दिन अपनी रहमत का इजहार फरमाए। अल्लाह करे क्यामत के दिन अल्लाह की रहमत से हमारा काम बन जाए।